खांसी बोलते समय भी हो सकती है, सामान्य भी हो सकती है, खांसी समय समय पर भी हो सकती है, बदलते मौसम में भी हो सकती है। परंतु खांसी यदि आ रही है तो उसको हमें सीरियस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इन्हीं विषयों पर हम बात करेंगे कि खांसी आखिर किस तरीके का रोग है। और इसीलिए हम इस पूरे विषय पर प्रकाश डालें तो आप सभी से उससे पहले हम यही अपील करते हैं कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन भी साथ में ज़रूर लेकर बैठें। जो भी नुस्खे उपचार आपको बताए जाएं उनको आप लिख ज़रूर लें। तो आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के इस मुख्य विषय पर चर्चा। गुरु जी, जिसे हम बहुत सामान्य समझते हैं, खांसी आई, पानी पी लिया, ठीक हो गई, या बदलते मौसम में भी अक्सर खांसी होना स्वाभाविक होता है, क्या खांसी का रूप बिगड़ भी सकता है? और अगर बिगड़ता भी है तो उसकी क्या एक कंडीशन है कि किस वजह से ये खांसी बिगड़ती है? देखिए, खांसी बिगड़ जाए तो इससे टीबी तो लाजमी होती है। अच्छा, टीबी तक पहुंच जाता है मामला? हाँ जी। और एक खांसी दो किस्म की होती है। एक तर खांसी होती है जिसमें बलगम होता है, एक सूखी खांसी होती है उसमें बलगम नहीं होता। अच्छा। तर खांसी के लिए तो उपचार बहुत ही ज़्यादा हैं और खुश्क खांसी के लिए उपचार बहुत कम है। परंतु जो नुस्खा अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, चाहे तर है चाहे खुश्क खांसी है, ये दोनों में ही एक किस्म का अमृत है। अब इस टाइम आम खूब आ रहे हैं और आम आपने खाए भी खूब है। अंदर जो इसका बीज होता है जिसको गुठली बोलते हैं, इसको सुखा लें। पहले सूखने के बाद संभाल के रख लें। जब भी किसी को खांसी हो तो एक गुठली को तोड़ करके उसका अंदर से कोवा निकाल लें। उसको सिल भट्टे पे या डोरे डंडे से पीस के पाउडर बना लें और इसको कांच की शीशी में रखना, प्लास्टिक में नहीं रखना। 1 चम्मच शहद ले, उसमें काले चने के दाने के बराबर ये गुठली का पाउडर मिला दें। अब उस 1 चम्मच को चाटने में आप कम से कम 15-20 मिनट का समय लें। अब जैसे जैसे गुठली शहद के साथ गले से उतरेगी वैसे वैसे आपकी खांसी समाप्त होती जाएगी और हफ्ता 15 दिन में चाहे कितनी पुरानी से पुरानी खांसी खत्म हो जाएगी। परंतु यदि ये खांसी जो आपकी ऐसी है कि आपकी गुठली आपके पास है नहीं और आप ज़्यादा परेशान हैं, तो अनार में 2 किस्में हैं। एक मीठा अनार है, एक खट्टा अनार है जिसको बोलते हैं नारदाना। नारदाने का छिलका जो होता है, ये सुखा के आप घर में रखते हैं, तो एक छोटा सा पीस लेके हल्का सा आग पे गर्म कर लें और इसको जीभ पे रख के चूसें तो भी आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। चाहे तर खांसी है चाहे खुश्क खांसी है। परंतु इसमें खान पान पर विशेष ध्यान देना कि ठंडी चीज़ का किसी का सेवन नहीं करना, ठंडा पानी नहीं पीना, पानी जब पीना हल्का गर्म पानी पीना, और पानी के अंदर अदरक का रस जरूर मिलाना। और तीनों चीज़ें मिला लें, लहसुन प्याज अदरक तरवेणी तो सोने पे सुहागा। और पानी भी घटा नहीं पीना, पानी का टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री होना चाहिए जिसको पीना है। और 1 गिलास पीने में भी आपको 15 से 20 मिनट का समय लगाना पड़ेगा। सिप सिप करके पिएंगे तो आपको खांसी में दिन दोगुने रातें चौगुनी लाभ मिलेगा। और इसमें चिकनाहट किसी किस्म के नहीं लेते, और दाल सब्जी जो बनानी इसमें छौंक नहीं लगता, रोटी चुपड़ी नहीं जाती। दाल सब्जी में
सिंधा नमक या काला नमक, काली मिर्च, हल्दी, ये ज़रूर डालना। अब मसाला भी यदि आप लेना चाहते हैं तो सौंठ, अजवाइन, दालचीनी, जीरा, लौंग, छोटी पीपल, ये चीज़ें पीस के पाउडर बना के रख लें और जब भी खाना खाने लगे तो चुटकी भर इसका डाल दें, तो आपको इसका टेस्ट भी होगा। और ये भी अंदर से रोग को ऐसे काटते हैं जैसे पकी हुई फसल को किसान खेत से काटता है। आज पूरे संसार के अंदर हम किसी भी लाइन में जाएं, चाहे एलोपैथी में जाएं, चाहे आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथी, नेचुरल, डॉक्टरों को किसी को नाड़ी का ज्ञान नहीं है, ना पूरी जड़ी बूटियों की पहचान है। फार्मेसियों से जो दवाई आती है वो देनी है, उससे लाभ हो ना हो उनकी जिम्मेदारी नहीं है। परंतु स्वस्थ विचार एकमात्र आश्रम ऐसा कि इसमें जिम्मेदारी है। ना तो रोगी को मुंह से बोलना पड़ता कि मुझे तकलीफ है, ना परिवार की हिस्ट्री बतानी पड़ती है, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट लानी पड़ती है। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन बुधवार नहीं होना चाहिए, बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ। गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आना, जिस दिन आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुँह में रख के चूसते रहना। सुबह 9 से 10 के अंदर अपना नामकरण कराना। 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी सब कुछ 5 सेकंड में हो जाते हैं। फिर उसके अनुसार दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डाल के दवाएँ, दांत मंजन, सब जड़ी बूटी हैं। और ये रजिस्टर है, पेटेंट है, और मेरी अपनी फार्मेसी उसमें बनते हैं। और सबसे बड़ी विशेषता, इसका साइड इफेक्ट कोई नहीं है, चाहे आप कम लें चाहे ज़्यादा लें। एलोपैथिक दवाई ज़्यादा ले ली तो भी उसका साइड इफ़ेक्ट है, कम ली तो उसका लाभ नहीं है।